गुड मॉर्निंग सांग मैंने आज गोटे जूस बनाऊँगी कि शीत दिन तो बहुत समस्त ठंडा प्राय लगी रोचे से उपशम पाइबापी मुझे जूस बनाऊँगी। ये हूँ धनिया पत्र, पुदीना पत्र, गोलमरीच, अँला और ये अदा। जदि मुझे आम घर 4 जन लोक 4 जन बनाऊँगी। जदि जड़े पीवा चाहिए ताले गोलमरीच 4-5टा नब, अदा टी कम नब, अँला भी से अनुसार कम करके नब। देख मुझे जूस बनवा काटी देती ये सब काटिकी मुझको ग्राइंडिंग करने को प्रस्तुत कर बनीगला जूस। पार्टी को तो भल न लगिपे कि देहपाई भल। आपको प्रतिदिन पीले देह ठंडा कम। जब वीडियो भल लगे लाइक सब्सक्राइब करें। केमती लगुच?